नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है साहिल। स्वागत है आपका हमारे मैकेनिकल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। दोस्तों, आज हम आपको वॉशिंग मशीन का जो गियर बॉक्स है उसको रिपेयर करना सिखाएंगे दोस्तों। और वॉशिंग मशीन से गियर बॉक्स को कैसे निकालें और कैसे फिट करें वो हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारे पास 2 गियर बॉक्स हैं, आज हम इसको ओपन करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये इसकी साफ्ट है ये। ठीक है दोस्तों, छोटी बड़ी भी हो सकती है साफ्ट। और ये जो नीचे की तरफ है घूमने वाली, ये इसकी पूड़ी है दोस्तों। अब हम इसके पेंच खोलेंगे और इसको ओपन करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम इसका बैक वाला नट खोलेंगे दोस्तों, क्योंकि ऊपर के जो हमने नट पहले से ही खोल रखे हैं। ठीक है, ये देखिए इसकी पूड़ी है दोस्तों, पिछली साइड जो वाइट कलर की है ये पूड़ी है, हमने पहले से खोल रखा है। ठीक है दोस्तों, देखिए इसके अंदर चूड़ीदार जो गरारियाँ बनी हुई हैं दोस्तों इसमें। और ये जो है ये इसकी लोहे की गोली है दोस्तों। तो ये आवाज़ कर रहा था दोस्तों, आप देख ही सकते हैं कि इसके अंदर ग्रीस ख़त्म हो गया है और उसकी मिट्टी ही बन गई है ग्रीस की दोस्तों। तो हम इसकी सफाई करेंगे दोस्तों और इसमें ग्रीस करेंगे। ठीक है दोस्तों, उसके दोबारा से फिर ऐसे ही फिट कर देंगे और हमारा गियर बॉक्स आसानी से चलने लगेगा दोस्तों। अब हम इसकी पूड़ी खोलेंगे। देखिए इसका पूड़ी का नट है दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो को बीच में स्किप ना करें। यदि आप वीडियो को बीच में स्किप करोगे तो समझ नहीं पाओगे हम इस वीडियो में आपको क्या जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें दोस्तों। आप जो इसका कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट करें कि आपके घर पर कौन सी वॉशिंग मशीन है, LG की है, हेयर की है या फिर और किसी कंपनी की है। ठीक है दोस्तों, और वॉशिंग मशीन से रिलेटेड वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। तो हम इसके पूरी के नट को थोड़ी ही चोट मारेंगे। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसको जड़ लगी हुई है तो इसमें ग्रीस करेंगे दोस्तों, ताकि अच्छी तरीके से चले हमारा ये गियर बॉक्स। और हमें बाज़ार से नया लेने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि दोस्तों ये हमारा ठीक है लेकिन ग्रीस ख़त्म हो गया है इसका। हम इसमें ग्रीसिंग कर देंगे आसानी से। ठीक है दोस्तों, यदि इसकी गरारियाँ ख़राब होती है, घसी होती, तो हम इसको सिंपली चेंज कर देते। तो अब तो हमारा गियर बॉक्स ठीक है, बस हमको इसमें ग्रीस करने की लोड है दोस्तों। अब हम इसके नट को खोलेंगे, क्योंकि ये चूड़ी वाला नट है दोस्तों। तो रेंच की सहायता से या फिर स्पिनर की सहायता से हम इसको आसानी से खोल सकते हैं। तो हम इसको खोल रहे हैं इसके पुली को दोस्तों। ठीक है, और अच्छी तरीके से इसमें ग्रीसिंग कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमने इसके देखिए दोस्तों ये नट को अच्छी तरीके से बाहर की तरफ निकाल दिया है। ठीक है दोस्तों, खोल कर तो हम इसकी पुली को भी बाहर की तरफ निकालेंगे दोस्तों, चोट मारकर, ताकि इसमें अच्छी से इसकी प्रॉब्लम को देख सकें दोस्तों। और आपको इसीलिए वीडियो बना रहे हैं ताकि आपके घर पर किसी प्रकार की वॉशिंग मशीन हो दोस्तों, या LG की हो, किसी भी कंपनी की हो, आप आसानी से उसको खोल कर उसमें ग्रीसिंग करके आसानी से उसमें फिट कर सकते हैं। ये देखिए हमने इसकी पूरी को भी खोल दिया है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम जो दूसरा हमारा गियर बॉक्स है दोस्तों उसको भी खोलेंगे और उसमें भी देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, क्या वो ठीक हो सकती है या नहीं। ठीक है दोस्तों, ये तो हमारा गियर बॉक्स ठीक है, बस इसमें ग्रीस करने की लोड है दोस्तों। और इसकी सबसे पहले हम सफाई करेंगे अंदर से। जो ये ग्रीस हमारा ख़राब हो गया है, मट्टी बन गई है इसकी, तो हम आसानी से इसको साफ़ करेंगे वो पेंचकस की सहायता से, और इसमें ग्रीसिंग कर देंगे। देखिए नीचे से जब हम पुली को घुमा रहे हैं तो इस प्रकार ये वर्क करता है। इसकी तीनों की तीन गरारियाँ घूमती है और वो गियर बॉक्स ऊपर इम्पेलर क्लस्टर को घुमाता है, जिससे हम अपने कपड़े वॉश करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने इसमें खोल दी है दोस्तों। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है दोस्तों। बस आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है दोस्तों, और आपके घर पर कौन सी कंपनी की वॉशिंग मशीन है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा हेयर का है। तो हम इसका बैक वाला नट को खोल लेंगे दोस्तों, जो पूड़ी का इसका नट बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, हमने इसको लूज कर लिया है। अब हम हाथ से इसको खोलेंगे और इसकी जो पूड़ी है उसको भी बाहर की तरफ निकालेंगे दोस्तों, और इसमें देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम आई हुई है। देखिए दोस्तों, हम इसकी पूड़ी को अच्छी तरीके से बाहर की तरफ निकाल देंगे। ये देखिए इसकी पूड़ी हमने बाहर की तरफ निकाल दी है। अब हमारा ये जो गियर बॉक्स है इसके 4 पेंच लगे हुए हैं दोस्तों, तो हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसको हम आसानी से खोल लेंगे दोस्तों। ठीक है, हमने इसकी पूड़ी को खोल लिया है, बस ये इसकी
स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसके पेंच को खोल लेंगे दोस्तों। हमने इसको लूज कर लिया इसके पेंच, ठीक है दोस्तों। अब हम हाथ से आसानी से इसको खोल लेंगे और इसमें देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, और इसकी गरारियाँ ठीक है या ख़राब है। तो उस प्रकार से हम इसको या तो बाज़ार से नया ले आएंगे दोस्तों। यदि ज़्यादा ख़राब है तो ग्रीस देने का हो रहा है तो हम ग्रीस दे देंगे, ठीक है दोस्तों। थोड़ी ही चोट मारेंगे इसमें और इसको खोल लेंगे, क्योंकि देखिए हमने इसको खोल लिया दोस्तों। देखिए इसमें ग्रीस तो पहले से ही ठीक है दोस्तों, ग्रीस की तो कोई दिक्कत नहीं है, ग्रीस तो है इसमें। लेकिन ये देखिए दोस्तों, ये जिसके अंदर की जो चूड़ीदार गरारी है वो घस गई है दोस्तों, जिसके कारण ये आवाज़ कर रहा था और कपड़े भी नहीं धो रहा था दोस्तों। सिंपली हम इसका गियर बॉक्स चेंज कर देंगे बाज़ार से लाके। थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू दोस्तों।